मलाना डैम फट गया है। कृपया नदी नालों से दूर रहे। मलाना डैम फट गया है। अटेंशन प्लीज। सब लोग नदी नाले के पास रहने वाले सभी भाइयों से निवेदन है कि वो सुरक्षित स्थान पर जाएं। और मलाना वन डैम फट गया है। ओ भगवान, ओ भगवान, ओ भगवान। चलो जाओ, चले जाओ, चलो जाओ, चलो। भाई बहुत ही भयानक, बहुत ही भयानक, बहुत